भाई सारे भाइयों ना राम राम। भाई सनो इतनी ज़्यादा पड़ रही पिछले कई दिनों तक, तो घना बुरा हाल हो रहा, रास्ते सारे बंद हो रहे। तो मैं दूध लेने के लिए आया था भाई, दूध लेकर अभी मैं वापस चले हूँ और सनो बहुत ज़्यादा पड़ रही भाई। तो मैं देखता हूँ यहाँ से बस लेता हूँ, अगर बस मिल जाती है, वरना पैदल जाना पड़ेगा थोड़ी दूर तक भाई। ज़्यादा दूर तो है नहीं, लेकिन फिर भी सनो में चलना बहुत मुश्किल है। ये देख भाई, ढेर लग रहे पूरे सनों के। बर्फ़ के चारों तरफ बर्फ़ ही बर्फ़ हो रही, हर तरफ बर्फ़ हो रही, हर तरफ बर्फ़ ही बर्फ़ है। तो मैं जाऊँ भाई घंटी। रेड लाइट हो रही भाई, मैंने रोड क्रॉस करना, परली साइड जाएगा, वहाँ तो बस मिलेगी, या फिर पैदल जाना पड़ेगा परली साइड में। लाइट होगी है भाई ग्रीन, और पैदल की भी होगी है, इसलिए मैं रोड क्रॉस कर रहे हैं यहाँ आता है। वही यहाँ तक मिलेगी बस। तो वही ये देख, बर्फ के ढेर लग रहे पड़े, बूंदी डाल, और बर्फ इस टाइम पूरी चल रही है। मुंह का बूंदी डाल लगा भाई, चले भी नहीं जाता। भाई मैं इसमें रुक जाता हूँ बस की वेट में, बस में जाऊँगा। सुनो हो गया था भाई हमने। वेदर बहुत ख़राब है, बर्फ़ इतनी पड़ रही, और बोलना भी बड़ा संभव है भाई। तक ढेर लग रहे भाई पूरे बर्फ़ के। मशीनों तो टाइगर साइड में लगा था। ये अपना घर अगर क्या गा सारे ना बर्फ बर्फ हो रही भाई, हर तरफ बर्फ है। वेदर इतना खराब हो रहा भाई, खड़े होना बड़ा मुश्किल है। इस टाइम पूरी दबाया के स्नो पड़ रही है भाई, हवा बहुत तेज है। ये देख, गाड़ियाँ बड़ी मुश्किल से चल रही हैं, और साइडों में गाड़ियाँ बहुत पार्क हो रही है, जो सी तो बिल्कुल स्नो में ढक चुकी है।